दोस्तों, क्या आप जानते हैं पीएम मोदी जिस कार में सफर करते हैं वो कितनी ज्यादा सिक्योर है और उसकी कीमत क्या है? अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बताता हूँ। पीएम मोदी पहले महिंद्रा स्कॉर्पियो में सफर करते थे, फिर उन्होंने BMW 7 सीरीज में भी सफर किया, लेकिन एसपीजी ने उनकी सुरक्षा को ध्यान रखते हुए उनकी कार को अपग्रेड किया और उन्हें रेंज रोवर सेंटिनल प्रोवाइड कराई गई। दोस्तों, इस कार को ऑफरोडिंग का बादशाह माना जाता है। ये कितने भी खराब रास्ते पर सफर कर सकती है। इस कार में 360 डिग्री आर्मर प्रोटेक्शन है जो पूरे कार को प्रोटेक्ट करती है। ये एक बुलेट प्रूफ कार है जो कि कई मिसाइल को सह सकती है। दोस्तों, इस गाड़ी का वजन 4.5 टन है। इसके बावजूद ये 9 सेकंड में 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकती है। तो इस गाड़ी को स्पेशल व्हीकल ऑपरेशन ने डेवलप की है जो कि लैंड रोवर की एक स्पेशल टीम है। दोस्तों, इस गाड़ी की कीमत 10 से 13 करोड़ बताई जाती है।